मैं काइन मास्टर ओपन करता हूँ तो मैं अपना वीडियो भी चला के दिखा। हेलो गाइस, मैं आपको लोग को कुछ तो ऐसा जैसे कि बताने आप जा रहा देख हूँ सकते हैं, जिसमें आप तो मैं आप उसको बता रहा हूँ। तो आपको ऑडियो पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका डुप्लीकेट ले लेना है। डुप्लीकेट लेने के बाद इसको आप जितना भी जूम कर पाएँ, जैसे कि मैं जूम कर रहा हूँ, जितना आप जूम करेंगे उतनी आपको आसानी होगी वीडियो को समझने में। तो इसको आप जूम करेंगे तो आपको कुछ इस तरह की लाइनिंग दिखाई देगी। तो इस लाइनिंग को अगर आप देख पा रहे हैं, अगर नहीं देख पा रहे हैं तो कृपया अपने वीडियो को HD क्वालिटी में कर लीजिए, तभी आपको ये वीडियो आसानी से समझ पाएंगे। अन्यथा आप कहेंगे कि ये साला फेंक रहा है, वीडियो गलत बना है। तो जैसे कि आपको लाइनिंग दिखाई दे रही है, अब आपको सिंपली इसको करना है थोड़ा सा पीछे, जैसे कि मैं पीछे कर रहा हूँ, ये हो गया। तो अब जैसे देख सकते हैं, अब इसको सिंपली फिर क्लिक करना है। फिर आपको जाना है इधर, तो यहाँ आपको लिखा होगा ये लॉक और बैकग्राउंड, तो इसका बैकग्राउंड कर देना है। फिर आपको फिर सही पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको हम फिर चलते दिखाते हैं कि इसका आवाज़ कैसे चेंज हुआ। तो अभी आपको दिखाते हैं, जैसे कि अब इसको वो कर लीजिए जूम आउट, नहीं तो आपको दिक्कत होगी। तो ये अब मैं कर लिया हूँ, अब यहाँ बजा के दिखाता हूँ। हेलो गाइस, मैं आपको लोग को कुछ ऐसा बताने जा रहा हूँ जिसमें आप देखकर आप चौंकाने रह जाएंगे। मैं कान तो ये बिल्कुल भी बढ़िया तरीके से काम करता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बने रहिए न्यू टेक।